आज मैंने अपने पुराने फ्रिज को कह दिया अलविदा, क्योंकि ये बहुत ख़राब हो चुका था और इसकी कई चीज़ें टूट गई। कई चीज़ें मतलब ये टूट गया था, बर्फ़ जमाने के का ढक्कन, और इसका लॉक भी ख़राब हो गया था। ये तो नए नए में ख़राब कर दिया था, कोई रिश्तेदार आया था हमारे यहाँ, उन्होंने ख़राब कर दिया था। ये रूबी भी बहुत खुश थी क्योंकि नया फ्रिज आया है। इसको है ना धागा वगैरह बांध दिया, पूजा भी कर दी। और ये कितने सालों बाद लाइट जली हुई देखिए फ्रिज में, क्योंकि पुराने फ्रिज की लाइट भी ख़राब हुई थी। मैं जब भी काम करने बैठूँ मशीन का तो रूबी यहाँ आके बैठ जाती है, क्योंकि बोलती है मुझे गोदी ले लो, कोई काम मत करो। यहाँ एक साड़ी का मैंने बनाया है सूट, क्योंकि ये साड़ी पुरानी हो चुकी थी लेकिन कटी फटी कहीं से नहीं थी, तो मैंने सूट बना लिया इसका। तो सूट बन के तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। ओके बाय।